फ्रेंड्स, किसी भी प्रकार की खांसी हो, पुरानी हो या नई हो, आप कैसे भी परेशान हो खांसी से, फ्रेंड्स इस वीडियो को आप देखिए और ये जो नुस्खा हम बताने जा रहे हैं, इस नुस्खे को आप ध्यान से सुनिए। अगर ये नुस्खा आप एक ही दिन करोगे, जिससे आपको 50 से 75% तुरंत फ़ायदा मिलने लगेगा। तो फ्रेंड्स, कहीं मत जाइए, ये नुस्खा ज़रूर सुनिए। आपको करना क्या है, बहुत ही आसान और घरेलू उपाय है। 5 तुलसी के पत्ते तथा एक छोटा टुकड़ा अदरक लेकर इनका रस निकाल लें। इस रस को हल्का गुनगुना करके 1 चम्मच शहद मिलाकर सुबह शाम चाटने से खांसी में ज़बरदस्त चमत्कारी लाभ मिलता है। तो फ्रेंड्स, एक बार और बताना चाहते हैं, 5 तुलसी के पत्ते तथा एक छोटा टुकड़ा अदरक लेकर इनका रस निकाल लें। इस रस को हल्का गुनगुना करके 1 चम्मच शहद मिलाकर सुबह शाम चाटने से खांसी में बहुत ही चमत्कारी फ़ायदा होता है। दोस्तों यह उपाय आप नोट कर सकते हैं और कभी भी इस वीडियो को आप सुन सकते हैं अगर खांसी से परेशान है आप तो। फ्रेंड्स, ये खांसी का बाप है ये उपाय, इसलिए ये उपाय आप करिए, खांसी को जड़ से ख़त्म कर देगा। थैंक यू फ्रेंड्स, ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल if you didn't subscribe still. Thank you guys. Thank you. Good day.